अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हम्माद और आप देख रहे हैं आज बकरा मंडी पाकिस्तान की एक ऐसी एपिसोड जो कि आप लोग सारे वेट कर रहे होंगे यकीनन। ये है जी टेडी बकरा मेरे हाथ में अभी। और टेडी बकरा कहां पे है ये मैं आपको बताता हूं, थोड़ा सा एक क्लिप देखिए। ये वाला जी बकरा जो है ना, वो इनका एक यहाँ पर ट्रक रखा हुआ है और वो ट्रक के अंदर जो ये वाला जी ट्रक के नीचे जाके बैठा है। क्योंकि शौक है वहाँ पे बैठने का, तो ये वहीं जा रहा है। अगर मैं इसको जाने चले जी, यहाँ से कोई रास्ता ढूंढेगा अभी। जो है काटता नहीं है, रखा हुआ गुल्लू भाग भाग के यहाँ से जा रहा है अंदर। और यहाँ पे होती है इसकी बात दी एंड। ओके, अल्लाह हाफिज़।